ये एक नंबर माल है। ये क्या है क्या ये? जब मैंने धंधा शुरू किया था ना तभी देखा था, उसका बाद सीधा आज देख रहा मैं। सोना है रे। ये 2 टन है, ऐसी 5 ट्रक है, मतलब 10 टन माल लेके आया हूँ। क्या बात बोला रे? मंगल सिन्नू से मैं बात करके भाव फिक्स करता है, तू निकल। ए भाई, मंगल सिन्नू को माल नहीं बेचने का है रे, अपने को तुम्हारे साथ डायरेक्ट धंधा करने का है। इसलिए माल इधर चेन्नई तक लेके आया मैं। तू डायरेक्ट खरीदेगा क्या?